भी फिलहाल किसी को धक्का लगा है। हैं? वही फिलहाल किसी को धक्का लगा है। बंद हो गई क्या? अगर किसी अपना कोई बड़ी कोई बाइक लगी है अभी खड़ी है यार। तो सही है ना। नहीं अभी नहीं आया ना मैं। देख तो रुका पड़ा हूँ अभी। हाँ तो फिर ठीक है ना, फिर सही है। हेलो।